Very good morning to one and all. Welcome to our YouTube channel video platform, in that we are discussing the important lectures which is related to our nursing field, which is very important for all the nursing personnel which belongs to BSc nursing, GNM, post basic nursing, and a person who is preparing for their government jobs like AIIMS, RPSC, Central Government Hospitals, and other competitive exams. So we are discussing the vital signs. Before we forwarding to the vital signs, I want to say one thing. Please subscribe the channel and share to your friends and nursing persons. Those person will get a benefit from the videos to continuity their studies. For that, press the bell icon for all notifications, so you will get a further notifications regarding the uploading of all the videos. So we are discussing the continuation of the vital sign, in that pulse we are continuing. In the last or previous videos, we are discussing the characteristics of pulses. Clear, what are the characteristics? In that we discussed the four characteristics. So now we are discussing the pulse sites. Before going to pulse sites, one thing we have to study, means study of pulse, known as sphygmology. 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 So पल्सेस की स्टडीज के ऊपर स्फिग्मोलॉजी कहते हैं, इसके ऊपर भी क्वेश्चंस आ सकते हैं. अब हम नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं साइट्स ऑफ टेकिंग पल्स. साइट्स ऑफ टेकिंग पल्स. सो आई थिंक यू आर फैमिलियर टू माई हैंड राइटिंग, बिकॉज माई हैंड राइटिंग इज नॉट दैट मच गुड. So try to understand. If you are not understanding, then directly you can give a comment on the below of the videos. And if you have any problems, or if you're facing, or if you want to discuss the topics, then directly you can give a my WhatsApp contact number, which is there in the description. Clear? So sites of taking pulse in the body. Various sites are there to take the pulse, and their importance is different. So first we'll discuss the most common site for pulsation, that is radial. Clear? Radial pulse. So तो मोस्ट कॉमन साइट अपन यूज करते हैं पल्स को चेक करने के लिए, वो होती है अपनी रेडियल पल्स. जब भी आप हॉस्पिटल जाते हैं, डॉक्टर्स नर्सेस जो भी होती हैं, सबसे पहले पेशेंट आता है तो उसका वाइटल्स चेक करते हैं. वाइटल्स के अंदर फर्स्ट प्रेफरेंस देते हैं अपन टेम्परेचर को, नेक्स्ट आता है पल्स. तो पल्स हम जब चेक करते हैं तो आपने देखा होगा कि मोस्ट ऑफ टाइम दे आर चेकिंग द पल्स फ्रॉम दिस साइट. सो दिस साइट इज कॉल्ड एज रेडियल पल्स. इन द रेडियल पल्स, because radial pulse is from this part to this part, so where we are taking from this part, that part is called as distal part. So kya ho jayega apne distal part, or we can say as distal radial pulse. To ye question bhi aaya hai AIIMS Jodhpur mein ki रेडियल पल्स कौन से पार्ट से करते हैं, डिस्टल, और इसमें भी होता अपना थंब साइड. जैसे अपना हाथ है तो ये थंब साइड है, अपन यहां से चेक करते हैं. क्लियर? ये हो गया मोस्ट कॉमन साइट. फर्स्ट अपनी जो साइट होती है, कंप्लीट होती है, वो है रेडियल पल्स. क्लियर? नेक्स्ट वी मूव टू द सेकेंड ऑफ दैट, दैट इज टेम्पोरल पल्स.
टेम्पोरल पल्स। सो टेम्पोरल पल्स मीन्स इट इज रिलेटेड टू आवर टेम्पोरल बोन्स। सो इन द टेम्पोरल बोन, इन टेम्पोरल पल्स वी आर चेकिंग द पल्स फ्रॉम दिस साइड, मीन्स अबोव द ईयर एंड लेटरल एंड सुपीरियर टू आईज। ये वाला पार्ट आईज से सुपीरियर है और आईज से लेटरल है, क्लियर। तो ये हो गया अपने एबो ईयर सुपीरियर लेटरल टू आई। यहां अपने टेम्पोरल बोन है और इस टेम्पोरल पार्ट के ऊपर अपने टेम्पोरल आर्टरीज हैं और इस टेम्पोरल आर्टरी से अपन क्या करते हैं, टेम्पोरल पल्स चेक करते हैं, क्लियर। नेक्स्ट वी मूव टू द अनदर पार्ट दैट इज कैरोटिड पल्स, दैट इज कैरोटिड पल्स। कैरोटिड पल्स, तो कैरोटिड पल्स विच इज फेल्ट एट द कैरोटिड आर्टरी विच इज लाइज बिटवीन ट्रेकिया एंड स्टर्नोक्लिडोमास्टॉइड मसल्स, मीन्स जस्ट बिहाइंड द ट्रेकिया। हियर इज आवर ट्रेकिया और ट्रेकिया के जस्ट पीछे यहां पे अपन क्या करते हैं, कैरोटिड पल्स फील करते हैं विच इज सप्लाई ब्लड टू द ब्रेन। और ब्रेन को जो ब्लड सप्लाई करती है कैरोटिड आर्टरी, वहां से अपन कैरोटिड पल्स चेक करते हैं इस जगह से बिटवीन द ट्रेकिया एंड क्लिडो स्टर्नोक्लिडोमास्टॉइड मसल्स के बीच में, ठीक है। तो आता है साइड ऑफ ट्रेकिया, ठीक है, बिटवीन ट्रेकिया एंड स्टर्नो क्लिडो मैस्टॉइड मसल। मीन्स जनरली बात करते हैं कैरोटिड मसल का मतलब होता है जस्ट ट्रेकिया के पीछे, यहां से इस चीजों को छोड़ो और यहां पे आप चेक करते हैं क्या करते हैं अपन, कैरोटिड पल्स। अब आगे चलते हैं, अगर हमें पेरिफेरल पल्स अगर अपने को अवेलेबल नहीं होती है, कब करते हैं, इफ पेरिफेरल पल्स नॉट अवेलेबल, क्लियर। अब बात करते हैं नेक्स्ट के इंडिकेशंस क्या क्या हैं, किस कंडीशन में हम इनको चेक करते हैं। इंडिकेशन मींस इन व्हाट ऑल कंडीशंस वी आर चेकिंग द पल्स। सबसे फर्स्ट इंडिकेशन इज इन कार्डियक अरेस्ट, नेक्स्ट शॉक बिफोर सीपीआर, क्लियर। तो इन कंडीशंस में अपन क्या करते हैं, इन इमरजेंसी, क्लियर, इस कंडीशन में क्या करते हैं। एक और सबसे इंपॉर्टेंट होता है दैट इज सेरिब्रल परफ्यूजन, क्या होता है सेरिब्रल परफ्यूजन। सबसे इंपॉर्टेंट है कि जब हमें सेरिब्रल परफ्यूजन देखना है कि पल्स की कंडीशन कैसी है, दैट टाइम वी आर यूजिंग अ कैरोटिड पल्स। सेरिब्रल परफ्यूजन मींस ऑक्सीजन सप्लाई टू ब्रेन, ब्रेन को कितनी ब्लड सप्लाई हो रही है, उसकी पेटेंसी क्या है, ठीक है, वो अपन देखते हैं सेरिब्रल परफ्यूजन के अंदर, ठीक है। फिर एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट होती है इसके अंदर कि बोथ साइड्स ऑफ कैरोटिड पल्स वी आर नॉट चेकिंग एट द सेम टाइम, क्लियर, मींस नेवर चेक बोथ साइड ऑफ कैरोटिड पल्स। बिकॉज कि अगर हम बोथ साइड्स की कैरोटिड पल्स को एक साथ में चेक करते हैं तो उससे क्या होगा, देयर मे बी अ
there may be a decrease of blood supply to the brain. So it may lead to the shock. Shock condition होने के chance रहेंगे, इसलिए हमेशा हम क्या करते हैं, सिर्फ एक बार में एक साइड की ही कैरोटिड पल्स चेक करते हैं. क्लियर? तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है ये. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं अपन. अनदर पल्स दैट इज एपिकल पल्स. कौन सी है? एपिकल पल्स, और इसको अपन एपिकल पल्स भी कहते हैं. तो नेक्स्ट इज एपिकल पल्स और एपिकल पल्स. तो ये एपिकल पल्स है. द एपिकल पल्स इज एसेस्ड एट द एपेक्स ऑफ हार्ट. फर्स्ट पॉइंट क्या है? एसेस एट द एपेक्स ऑफ हार्ट. जो हार्ट का एपेक्स पार्ट होता है वहां पे चेक करते हैं. और अनदर पार्ट है कि दैट इज ओनली पल्स विच इज ऑस्कल्टेटेड. एपिकल पल्स को ही अपन क्या कर सकते हैं? ऑस्कल्टेट कर सकते हैं. और ऑस्कल्टेशन क्या है? आपका फिजिकल एग्जामिनेशन का टर्म है. और फॉर ऑस्कल्टेशन वी नीड अ स्टेथोस्कोप. क्या होता है? स्टेथोस्कोप. तो यहां से भी क्वेश्चंस आ सकता है कि विच पल्स इज ऑस्कल्टेटेड, मींस एपिकल पल्स. एंड फॉर ऑस्कल्टिंग द एपिकल पल्स व्हाट इक्विपमेंट वी आर यूजिंग, दैट इज द स्टेथोस्कोप. इन द स्टेथोस्कोप विच पार्ट वी आर डूइंग, दैट इज, दिस इज योर स्टेथोस्कोप, दीज आर द ट्यूबिंग्स, ईयरबड्स एंड ऑल. तो इसके अंदर ये क्या होता है? ये ड्रम होता है. तो अपन किससे करते हैं? बेल और डायफ्राम. तो डायफ्राम क्या करते हैं? अपन डायफ्राम यूज करते हैं. क्लियर? टू एसेस द एपिकल पल्स. अब बात करते हैं कि एपिकल पल्स का लेवल कौन सा होता है. लेवल ऑफ साइट कौन सा होती है? फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस. क्या होती है? फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस होता है, जहां पे अपन क्या करते हैं? एपिकल पल्स चेक करते हैं. तो अपन एक डायग्राम में देख लेते हैं कि सपोज करो ये है आपका मिड लाइन, स्टर्नम कहते हैं. क्लियर? ये है आपके साइड्स में. ठीक है, नेक्स्ट अपन चलते हैं. दीज आर योर क्लेविकल बोथ साइड, देन दीज आर द रिब्स. क्लियर? बोथ साइड. डायग्राम इतना अच्छा नहीं है, बस बना रहे हैं अपन. क्लियर? तो यहां पे अपन बात करते हैं. सो दिस इज योर स्टर्नम. क्या है? क्लियर? और ये है आपके, दिस इज द रिब्स, दिस इज रिब्स. इस रिब के बीच में जो स्पेस है उसे बोलते हैं इंटर कॉस्टल स्पेस. क्लियर? तो स्टर्नम है तो इसके अंदर एक जो लाइन होती है इसको बोलते हैं मिड लाइन या मिडल लाइन. ठीक है, और यहां पे एक और लाइन होती है, क्लेविकल बोन है, तो यहां पे मिड में होता है उसे बोलते हैं मिड क्लेविकुलर लाइन. क्या बोलते हैं? मिड क्लेविकुलर लाइन. क्लियर? अब बात करते हैं कि एसेस कहां करते हैं? फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस के बीच में. तो ये सपोज करो हम मान लेते हैं कि दैट इज द फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, इंटरकोस्टल स्पेस. तो यहां पे अपन क्या करते हैं? अपना एपेक्स ऑफ हर्ट होता है, वहां अपन क्या करते हैं? एपिकल पल्स चेक करते हैं. फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, देन इट इज अवे 3 इंच
फ्रॉम मिड लाइन, क्या होता है, 3 inch अवे फ्रॉम मिड लाइन एंड जस्ट बिलो, सॉरी निप्पल, क्लियर। तो क्या हो जाएगा कि एपिकल पल्स इज ऑस्कल्टेड एट 5th इंटरकोस्टल स्पेस विच इज अवे 3 inch फ्रॉम मिड लाइन, 3 inch अवे फ्रॉम मिड लाइन एट मिड क्लेवकुलर लाइन, क्लियर, एंड जस्ट बिलो द निप्पल, क्लियर। ये हो गया एडल्ट्स के अंदर। अगर अपन इन्फेंट की बात करते हैं और चिल्ड्रन की बात करते हैं, उसके अंदर होता है 4th इंटरकोस्टल स्पेस, क्लियर। तो क्या होता है, 4th इंटरकोस्टल स्पेस हो जाता है, ठीक है। इसके ऊपर भी कैसे क्वेश्चंस आते हैं, इंडिकेशन क्या होता है इसका, क्या इसका इंडिकेशन होता है टू फाइंड आउट द डिस्क्रेपेंसीज, क्या होता है, टू फाइंड आउट डिस्क्रेपेंसीज, ऑफ रेडियल पल्स। इससे पहले अपने एक चीज डिस्कस की थी कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर कि पल्स डेफिसिट मींस देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन एपिकल पल्स एंड रेडियल पल्स, ठीक है। सो इन दैट द डिफरेंस जो होता है वो हम चेक, उसे बोलते हैं पल्स डेफिसिट, और उसकी एबनॉर्मलिटी को फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या करते हैं, कैरोटिड सॉरी एपिकल पल्स यूज करते हैं। तो ये होता है इसका क्या, इंडिकेशन, क्या होता है, इंडिकेशन। तो अपन रेडियल पल्स की डिस्क्रेपेंसीज को अपन एसेस करने के लिए करते हैं कि डिफरेंस क्या आता है दोनों पल्स के बीच में, रेडियल पल्स और एपिकल पल्स में, गॉट इट। तो ध्यान से देखना, वीडियोस अच्छे से पढ़ना और इसको देखते रहना, क्लियर। तो 4th इंटरकोस्टल स्पेस चिल्ड्रंस और इन्फेंट्स के लिए, 5th इंटरकोस्टल स्पेस फॉर एडल्ट्स, जस्ट बिलो द निप्पल एट मिड क्लेवकुलर लाइन एट 5th इंटरकोस्टल स्पेस, क्लियर। नेक्स्ट वी मूव टू दैट इज अनदर पल्स, दैट इज ब्रेकियल पल्स, विच इज ब्रेकियल पल्स, तो ब्रेकियल पल्स एज यू नो वेरी वेल वेर इज द ब्रेकियल आर्टरी, ब्रेकियल, ब्रेकियल पल्स मीन्स दैट इज योर एंटी क्यूबाइटल फोसा, क्लियर। यहां पे जो एल्बो जॉइंट होता है, यहां पे क्या होता है आपका, एंटी क्यूबाइटल फोसा होता है। इसके मिडिल साइड के अंदर अपन क्या होती है, ब्रेकियल आर्टरी होती है, और वहां पे अपन क्या करते हैं, ब्रेकियल पल्स एसेस करते हैं, ओके। कहां करते हैं अपन, मीडियल टू एंटी क्यूबाइटल फोसा, मीडियल टू एंटी क्यूबाइटल फोसा, क्लियर। इसका इंडिकेशन, तो यहां पे अपन क्या चेक करते हैं, फॉर द बीपी टू मेजर ब्लड प्रेशर। आपने देखा होगा कि जब भी अगर अपन ब्लड प्रेशर चेक करते हैं फॉर एनी पर्सन, आइदर इन्फेंट और चिल्ड्रन और एडल्ट्स, फर्स्ट मोस्ट कॉमन होता है आपका एंटीक्यूबाइटल फोसा फ्रॉम द ब्रेकियल आर्टरी, ओके। नेक्स्ट है टू असिस्ट द लोअर आर्म सर्कम सर्कुलेशन,
जो लोअर आर्म होता है ये डाउन वाला पार्ट, इसके सर्कुलेशन को एसेस करने के लिए हम क्या करते हैं, ब्रेकियल पल्स चेक करते हैं। क्लियर? नेक्स्ट वी मूव टू द फीमोरल पल्स। हैव यू अंडरस्टैंड दैट? नेक्स्ट इज फीमोरल पल्स, वेरी इंपॉर्टेंट। तो फीमोरल पल्स एज यू नो वेरी वेल दैट इज फीमोरल मीन्स देयर इज अ फीमर बोन। क्लियर? तो ये होता है फीमोरल जो पल्स होती है ये ग्रॉइन रीजन के अंदर एसेस करते हैं। कहां पे? ग्रॉइन रीजन, जो अपने लेग्स जहां पे अपना जॉइंट बनता है पेल्विक बोन के बीच में और जो अपना ह्यूमरस जो सॉरी फीमोरल जो फीमर बोन होती है उसके बीच में, तो वहां पे इनग्वाइनल रीजन होता है, वहां अपन कैसे एसेस करते हैं, क्या करते हैं, बिलो इनग्वाइनल रीजन। क्लियर? बिलो इनग्वाइनल लिगामेंट और रीजन, बिटवीन कहां कहां होगा, प्यूबिक सिंफाइसिस, या फिर सिंफाइसिस प्यूबिस, जहां पे क्या होते हैं दो पेल्विक बोन क्या होती है कम अटैच होती है एंटीरियर पार्ट के अंदर, से बोलते हैं अपन प्यूबिक सिंफाइसिस एंड क्या होता है आपका एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन, एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन। ठीक है, इन दोनों का जो मिडवे होता है वहां पे अपन क्या करते हैं फीमोरल पल्स चेक करते हैं। क्लियर? अब चलते हैं इसके इंडिकेशंस क्या है। इंडिकेशन आता है फर्स्ट आपका एसेस द सर्कुलेशन ऑफ लोअर लिम्ब, क्या आता है एसेस द सर्कुलेशन ऑफ लोअर लिम्ब, जो लोअर लिम्ब का जो सर्कुलेशन है ब्लड सप्लाई है उसको एसेस के लिए हमें फीमोरल पल्स की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट होता है फॉर एबीजी सैंपलिंग। ठीक है, फॉर एबीजी सैंपलिंग इफ द रेडियल पल्स इज नॉट अवेलेबल। हम कब लेते हैं फीमोरल पल्स, जब अपने पास रेडियल पल्स नॉट अवेलेबल। फर्स्ट प्रेफरेंस देते हैं एबीजी मींस एसिड आर्टेरियल ब्लड गैस एनालिसिस। ठीक है, एबीजी अपन करते हैं सैंपलिंग लेते हैं तो उसके लिए हमें ब्लड की आवश्यकता होती है, तो उस ब्लड का अपना फर्स्ट जो प्रेफरेंस देते हैं वो देते हैं रेडियल को। अगर रेडियल पल्स अवेलेबल नहीं होती है तो हम फीमोरल पल्स से अपन एबीजी सैंपलिंग के लिए ब्लड यूज करते हैं। क्लियर? नेक्स्ट आता है अपने ओल्ड एज में, किसमें, ओल्ड एज जो पर्सन होते हैं उसमें भी हम क्या करते हैं फीमोरल पल्स चेक करते हैं। सो नेक्स्ट वी मूव टू द पॉपलिटियल पल्स, वेरी इंपॉर्टेंट एज अ पार्ट ऑफ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, बहुत बार पूछा गया है ये पॉपलिटियल पल्स। पॉपलिटियल पॉपलिटियल पल्स, तो पॉपलिटियल पल्स कहां होती है, जहां पॉपलिटियल फोसा होता है, और पॉपलिटियल फोसा कहां होता है, बिलो द नी, क्या होता है बिलो द नी, जो नी वाला जो पीछे का पार्ट होता है बैक वाला पार्ट होता है वहां पे अपन क्या करते हैं पॉपलिटियल पल्स फील करते हैं, वो होता है मीडियल
and lateral to popliteal fossa. Lateral to popliteal fossa. Some knee flexed means 125 डिग्री के ऊपर जो अपन क्या करते हैं इसको रोटेट फ्लेक्स करते हैं उस समय हम क्या करते हैं पॉपलिटियल पल्स चेक करते हैं. इंडिकेशन क्या होगा टू एसेस सर्कुलेशन ऑफ लोअर लेग. फीमोरल था लोअर के लिए एक्सट्रीमिटी के लिए. ये होता है लोअर लेग्स जो अपना नी से जो नीचे वाला पार्ट है वहां चेक करते हैं एंड टू एसेस ब्लड प्रेशर. अगर हम लेग से लेते हैं तो पॉपलिटल फोसा. ठीक है पॉपलिटल पल्स. अगर अपन लेग से बीपी लेते हैं तो पॉपलिटल पल्स पार्ट होगा और अपन अपर एक्सट्रीमिटी से लेते हैं तो अपने क्या होता है ब्रेकियल पल्स होती है. सो नेक्स्ट वी मूव टू द वेरी इंपॉर्टेंट दैट इज पोस्टीरियर टीबियल. नेक्स्ट है आपके पोस्टीरियर टीबियल पल्स. तो पोस्टीरियर टीबियल पल्स मींस होता है कि जो अपना मैल्यूलस है जो एक बोन है एंकल की किसकी एंकल जो अपना है वहां पे एक बोन होती है एंकल बोन होती है उसके अंदर मैल्यूलस पार्ट होता है उससे अपन क्या करते हैं पोस्टीरियर टीबी सॉरी पल्स चेक करते हैं दैट इज मीडियल और इंटरनल सरफेस ऑफ मिडल मैल्यूलस ऑफ एंकल. जो अपना एंकल होता है उसका मिडल मैल्यूलस के मिडल इंटरनल सरफेस से अपन क्या करते हैं ये चेक करते हैं. इसका इंडिकेशंस होता है टू एसेस क्या होता है टू एसेस सर्कुलेशन ऑफ फुट. फुट मतलब जो अपना नेक्स्ट वाला लेग तो पूरा होता है फुट मतलब जहां से एंकल स्टार्ट होता है और अंगूठे तक पहुंचता है उसे अपन क्या बोलते हैं फुट वाला पार्ट बोलते हैं FWT. ठीक है तो टू एसेस द सर्कुलेशन ऑफ फुट वाले पार्ट से लेते हैं क्लियर. और इसके ऊपर बहुत से एग्जाम में क्वेश्चंस आए हैं पोस्टीरियर टिबियल पल्स के अंदर. एम्स जोधपुर ऋषिकेश और बहुत से दूसरे एग्जाम कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं वहां पे भी इनसे क्वेश्चंस आता है कौन सा पोस्टीरियर टिबियल पल्स क्लियर. तो नेक्स्ट अपन बात करते हैं ठीक है तो अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट दैट इज डॉर्सलिसिस पैडिस. डॉर्सलिसिस पैडिस डॉर्सलिस पैडिस ठीक है. तो डॉर्सलिस पैडिस का मतलब होता है डॉर्सम ऑफ फुट इसके बीच में मिडवे बिटवीन द टो एंड किसकी में होता है बिटवीन एक्सटेंसर
एक्सटेंसर टेंडन ऑफ टू, एक्सटेंशन टेंडन ऑफ टू एंड फर्स्ट ग्रेटर टू, एक्सटेंशन एक्सटेंसर टेंडन ऑफ ग्रेटर टू एंड फर्स्ट टू, ठीक है। जो अपना अंगूठा है पांव का उसके और जो उसके पास वाली जो अंगुली है उसके बीच में हम क्या करते हैं, डॉर्सलिस पैडिस पल्स चेक करते हैं, इसको हम बोलते हैं डॉर्सम ऑफ फुट। क्लियर। नेक्स्ट, टू एसिस सर्कुलेशन ऑफ फुट, टू असिस्ट सर्कुलेशन ऑफ फुट। नेक्स्ट अपन बात करते हैं अल्नार पल्स। इसका इतना ज्यादा रोल नहीं है बट इसको अपन असिस्ट करते हैं एलन टेस्ट, टू असिस्ट फॉर एलन टेस्ट। जब भी अपन एबीजी सैंपलिंग करते हैं उससे पहले अपन एलन टेस्ट करते हैं, उस समय हम अल्नार जो आर्टरी होती है उसे यूज करते हैं। इसका ज्यादा इतना इंपॉर्टेंस नहीं है बट कभी कभी पूछ सकते हैं कि एलन टेस्ट के लिए हम कौन सी पल्स यूज करते हैं, दैट इज अल्नार पल्स। सबसे मेजर इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि जब भी अगर आप पल्स चेक करते हैं यू हैव टू चेक पल्स फॉर फुल 1 मिनट। सबसे इंपॉर्टेंट है जब भी अगर आप पल्स चेक करते हैं तो पूरे 1 मिनट तक पल्स चेक करनी होती है। क्लियर। तो टुडे वी आर डिस्कस्ड अबाउट द साइट्स ऑफ पल्स। In that we discussed about the most common site, that is the radial pulse. Then we discussed about the brachial pulse, temporal pulse, carotid pulse, apical pulse, which is only pulse which is auscultated. Clear. Then we discussed about the femoral pulse. Then we discussed about the popliteal pulse. Then we discussed about the posterior tibial pulse. Then we discussed the dorsalis pedis pulse. Then we discussed about the ulnar pulse. So from the this part means sides of pulses, the questions are coming in that. So I hope that you have cleared your doubts by this videos. I hope you like the videos. Then you have to share to your friends and nursing personals to get a benefit from the videos. Thank you so much for giving a valuable time to watch the video. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you so much.